चिकन ड्रम स्टिक तैयार है बहुत ही मज़ेदार और मज़े की खुशबू आ रही ऐसी खुशबू जैसे कि रेस्टोरेंट में बैठे हों जरूर ट्राई कीजिएगा ड्राम स्टिक के लिए मैंने लिया है चिकन एक पाव के करीब बगैर हड्डी के अगर हड्डी वाला है तो भी चलेगा आप हड्डी वाला बॉईल कर लें बाद में हड्डियाँ और ये अलग अलग कर लेंगे ना उसका मीट तो वो भी आप इस तरह भी बना सकते हैं और हाफ टी स्पून नमक है इसमें एक टीस्पून लेवल करके लहसन अदरक का पेस्ट पानी इसमें जाएगा बहुत कम इतना कि जिसमें चिकन जाए और यखनी जैसे बच जाती है ना वो नहीं होना चाहिए बस पानी इसमें नॉर्मली आपने डालना है हसवे जरूरत जितना जितना आपको रिक्वायर्ड है और मैं इसे बॉयल करने लगी बॉईल करके तो फिर इसके बाद मैं दिखाती हूँ एक बड़े साइज का फूल मैंने आलू लिए है आप इससे हाफ आलू और हो ना तो आप वो भी डाल सकते हैं छोटे बच्चों को खिलाना ना तो आलू आप ज़्यादा इसमें बढ़ा लें चिकन थोड़ा कर लें इस तरह भी कर सकते हैं जिस तरह आपकी मर्जी हो बराबर का चिकन और बराबर के आलू भी कर सकते हैं उससे डबल आलू भी कर सकते हैं चिकन से ये आप अपनी मर्जी से कर सकते हैं अब मैं इसे कद्दूकश कर लूंगी कद्दूकश करके आपको दिखाती हूँ बाद में आलू को मैंने ग्रेट कर लिए कद्दूकश कर लिए और चिकन जो है वो बॉयल होने के लिए मैंने छोड़ दिया है चिकन मैंने बॉयल कर लिया है और ये जैसे पीसीज है ना आप इसे छोटा छोटा सा काट लें इस साइड ये जो रेशे लंबे साइज के है ना इस जिस साइड से आप इतना इतने पीस काट लें हाथों से आप उसे रेशा रेशा कर लें मैं चोपर से कर रही हूँ चोपर में करने की ज़रूरत नहीं है खुद ब खुद ये छोटे छोटे पीसेस में बन जाएगा चिकन को मैंने इस तरह चोपर में पीस ली है तो चोपर में ये होता है कि जरा मेहनत नहीं लगती हाथ से ज़रा टाइम लगता है बस इतना फर्क है अगर नहीं है चोपर तो फिर जो तरीका मैंने बताया ना आप उस तरह कर लें जिस बर्तन में मैंने चिकन बॉयल किया है ये मैं उसी में डाल रही हूँ इसलिए कि इसमें ना जो फ्लेवर है ना यखनी वगैरह लगी हुई है तो उसमें ना जरा सारा उसमें से निकल आएगा यखनी का फ्लेवर तो इस तरह मैं चम्मच से ना चम्मच लाऊंगी ना तो ये सारे जितनी यखनी सूख गई है ना ड्राई हो चुकी है बर्तन के साथ लगी है तो इस तरह और इसी बर्तन में मैं फिर सारी चीजें डाल के तो मिक्स कर लेना बर्तन भी नहीं इतने गंदे होंगे और जितना भी इसमें जो इसका यखनी का फ्लेवर है वो भी आ गया आलू जो मैंने आपको तो दिखाए थे वो भी इसमें शामिल कर दूंगी कद्दूकश कर लिए ये भी इतनी मेहनत नहीं लगी बस डाल लिया फटाफट हो चुका है ऑरिगन भी वन फोर टी स्पून है बस ज्यादा नहीं डालना कि आप बहुत ज्यादा डाल दो इससे भी जरा इसका फ्लेवर जो है ना खराब होता है आपको सही लगेगा नहीं इतना हो कि इसकी ऑरिगन के ना टेस्ट आए और उसकी खुशबू थी वो हो ये मैंने फ्रेश काली मिर्चें कुटी हैं पीस के भी डाल सकते हैं कुटी भी डाल सकते हैं ये आपकी मर्ज़ी पर है एक टी स्पून के करीब काली मिर्चें मिर्चेंगे यहाँ हंसवे ज़रूरत जितना आपको रिक्वायर्ड है नमक आपके सामने जो मैंने डाला है ना ये सारी चीज़ें जब मिक्स करेंगे ना तो उसके बाद फिर मैं देखूंगी अगर नमक कम है तो फिर मैं और इसमें नमक शामिल करूंगी हसवे ज़रूरत ये है चाइनीज सॉल्ट तो इसका शाशी पैक मिलता है यह आपको मैं पूरा दिखाती हूँ ये डालेंगे तो फ्लेवर आपको बाजार वाला मिलेगा जैसे कि बाजार से मैं फ्लेवर मिलता है अगर नहीं डालेंगे तो इससे कोई फर्क नहीं पड़ेगा तो आपकी मर्जी पर है अगर आप फ्लेवर बहुत अच्छा मज़ेदार सा चाहते हैं तो आप ये जरूर डालिए ये मैं इसमें डाल रही हूँ लेवल करके वन टी स्पून ये है चिकन पाउडर ये भी शाशी पैक में आपको मिल सकता है अगर आप ये भी डालेंगे जायका बहुत ही मजेदार सा मिलेगा यह भी लेवल करके वन टीस्पून। ये है कॉर्नफ्लोर एक टेबल स्पून लेवल करके ये मैंने ले, लेवल करके लिया है मैं इसमें डाल रही हूँ लेवल करके ही दो टेबल स्पून अगर आप फुल भर के चम्मच लेते हैं ना तो वो फिर ये होता है कि वो ज्यादा उसका जो हम लेते हैं ना जैसे कि नाप तोल में फर्क पड़ता है तो ये भी लेवल करके इस तरह एक बहुत बड़ा ऊँची हाइट वाला जैसे बन जाता चमन उस तरह नहीं लेवल करके दो, दो टेबल स्पून इसमें गया कॉर्नफ्लोड इसमें मैंने दोनों जो पाउडर डाले हैं ना चाइनीज पाउडर और चिकन पाउडर उनमें भी नमक होता है तो इसके बाद फिर चकना है कि अब नमक कैसा है जैसे ही ये अच्छा सा मिक्स होता है तो मैं आपको दिखाती हूँ नमक मैंने चेक किया है तो मुझे कम लगा है तो मैं वन फोर टी स्पून इसमें नमक शामिल करूंगी आप भी अपनी मर्जी से अपने हिसाब से नमक दे दूँ ड्रम ड्रम स्टिक का मिक्सचर मैंने पूरा तैयार कर लिया है अब आपको मैं स्टिक दिखाती हूँ कि जिस पे मैं लगाऊंगी इसे ड्रम स्टिक की शेप देनी है ये लेग पीस तो इसके ऊपर से चिकन जैसे कि हम घर में कुछ बनाते हैं तो ये लेग पीस के हड्डी बचती है ना तो इसे मैंने साफ किया और उबलते हुए पानी में डाला है एक से दो मिनट इसे बॉयल करके मैंने बहुत अच्छा सा वाश कर लिया आप भी इस तरह कर सकते हैं अगर इस तरह नहीं करना तो फिर आप लेग पीस विद चिकन जैसे लेग पीस पूरा गोश्त ऊपर होता है तो आप उस भी कर सकते हैं जिस तरह आपको लगे आप कर सकते हो तो ये लंच बॉक्स में भी आप काम ले सकते है। इसका बच्चों के लिए वैसे बना के फ्रीज कर लेंगे तो जब आपका दिल चाहे तो आप इसे खाने में इस्तेमाल कर सकते हैं ये इस हिसाब से बनाना है साइज इस हिसाब से बनाना है जिस हिसाब से आप एक चिकन लेते हैं ये मैंने इस तरह से थोड़ा सा चुप्ता किया हम बच्चों को बना के देंगी ना तो बहुत बच्चे खुश होंगे हो, तो तारीफ की बहुत -बहुत शुक्रिया के, कह रही है कि जिस तरह मैं किचन क्वीन हूं तो वो भी किचन क्वीन बन चुकी है माशा अल्लाह पाक और उसे तरक्की दे और उसके खानों में बरकर डाले और वो मेरे मुस्तकिल सब्सक्राइबर बनी रहे और वो मेरी मुस्तकिल सब्सक्राइबर बनी रहे और मैं आप सबसे गुजारिश करूंगी कि प्लीज पूरी वीडियो देखा करें मेरे सब्सक्राइबर तो काफी हैं लेकिन व्यू नहीं बनते अगर कोई देखते हैं तो पूरी नहीं देखते तो प्लीज प्लीज आप लोगों से ही मैंने आगे बढ़ना है अगर आप लोग ही नहीं देखेंगे वीडियो पूरी या मैं जो वीडियो देती हूँ तो आप उसे मिस कर देंगे नहीं देखेंगे तो फिर आपके बगैर मेरी कामयाबी अधूरी है तो आप लोगों का साथ है तो मैं भी हूँ तो प्लीज अपने जो व्हाट्सएप नंबर पे आप शेयर कर दिया करें मेरी वीडियो और अपने जो भी जिस तरह फेसबुक पे भी कर सकते हैं आप उस तरह आप उसे शेयर कर दिया करें मुसरत के भी लोग चैनल बनाया है उधर भी आप प्लीज उसे जाके सब्सक्राइब कर लें और वो भी आप अपने व्हाट्सएप पे से जरूर शेयर किया करें तो उधर भी फिर मैं कामयाब हो सकती हूँ उधर मैं ये करती हूँ कि वहां जहाँ सस्ती शॉपिंग होती है अच्छी और एक ब्रांड वाली चीज़ मिले आपको मशहूर कोई ना कोई मार्केट ऐसी कि आपको शादी ब्याह के कपड़े चाहिए या कुछ हो तो उसमें मैं सारा बताऊंगी एड्रेस तक मैं बताती हूँ एक एक दुकान घूम घूम के दिखाती हूँ कि इस शॉप पे आपको इस तरह की चीज़ इतने की मिलेगी यहाँ ये है हर एक दुकान जब जिस मार्केट में मैं जाती हूँ एक एक करके दिखाती हूँ ये नहीं कि मैं एक शॉप पे खड़ी हूँ और आपको एक ही दिखा देती हूँ शॉप मेरी कोशिश होती है कि आप भी लोग मेरा देख रहे हैं ना तो आपको उसका फायदा हो ये नहीं कि मैं भी रोग बनाऊ और बस थोड़ा सा कर दू इसलिए आप जरूर देखिएगा और ये मैंने ये तैयार कर लिए हैं तो, टो, टोटल छह बने बाकी जो बचेंगे ना वो किसी भी शेप में ना आप बना सकते हैं तो बाकी सारी तैयार करके दिखाती है इसकी मैं माफी चाहती हूँ ये मैंने तमाम पीसेस तैयार कर लिए हैं तीन फालतू आपको नजर आ रहे हैं इस शेप में आप बना सकते हो कोई भी शेप दे दें दे आप तो बच्चे हो जाएंगे खुश तो अब ये तैयारी हो गई अगला मैं दिखाती हूँ ये मैं हाँ इस है बेसन इसमें डाल रही हूँ हाफ टी स्पून बेसन टेबल स्पून है ये मेरे हाथ में तकरीबन एक टेबल स्पून चला गया पूरा फुल भर के पानी का इससे पहले हमने मिक्स करना है मिक्स इसलिए करना है मैंने इसमें डालना है अंडा तो अंडा अगर इसी में मिक्स सारी चीजें कर देंगे ना बेसन भी डाल दिया तो अंडा भी इकट्ठा ही तो वो जरा भी उसके लम्ब्स बन जाते बस ये बीट करने से तो एक अंडा मैंने ले लिया ये सारा मैंने फेंट लिया है बेसन मैंने इसलिए डाला है कि बेसन से जो लेयर है ना बहुत अच्छी से अंडे के ऊपर आएगी और ऊपर से अंडा स्लिप नहीं होगा आप आमलेट भी बनाए ना तो इस तरह थोड़ा सा बेसन डाल लें आमलेट में जरा इसे थोड़ा कम डाल लें आप बस थोड़ा सा कम ये मैंने इसे इस तरह इसको लिया अंडा इसे बहुत अच्छे से अंडा लग चुका है ये मेरे पास है ब्रेड क्रम यह आपने इस तरह लगाना है और ब्रेड क्रम भी मैंने घर में चौक कर लिया चोपर में और जरा मैंने मोटे मोटे पीसे हैं इसलिए कि जरा नजर आएंगे ना तो अच्छे लगते हैं बहुत बार एक हो ना तो वो फिर जरा नजर नहीं इतने आते ऊपर से हल्का हल्का सा दबा लें ताकि अच्छी तरह लग जाए जब इसे हम फ्राई करें ना तो जरा ये हो के फटे ना बस ये करना बेसन भी इसीलिए लगाया कि ये फटे ना इस तरह करके तमाम ड्रम स्टिक मैं आपको दिखाती हूँ हर तरफ से आपने लगा लेना तमाम पीसेस में मैंने ब्रेड क्रम लगा के फ्रिज में रख दिया घंटा डेढ़ घंटा रख देंगे ना तो ये बहुत अच्छा सा सारे जो ब्रेड क्रम है ना अच्छे से चिपक जाएंगे तो जब हमने फ्राई करना है ना तो आप एक्स्ट्रा इसको झाड़ लें जितने एक्स्ट्रा उतरते हैं ना उतार लें इस तरह करके बाद में फ्रिज फ्रिज में रखने के बाद आप फ्राई करते हैं ऑयल बहुत अच्छे से गर्म हो चुका है फुल गरम होना चाहिए अगर कम गरम हुआ ना तो ऊपर से सारी कोटिंग उखड़ सकती है बिस्मिल तीन पीस काफी है खुला खुला से होना चाहिए ये ना कि आप बहुत सारे डालें और आपस में भी चिपक सकते हैं बड़ी एहतियात है से फ्राई करके कलर जैसे ही अच्छा सा आता है आपको दिखाते हैं दिखाओ जब इस तरह का कलर आए ये कलर आए तो आप समझो कि ये तैयार है और तकरीबन इसे चार मिनट में फ्राई करना है कुछ ज़्यादा टाइम भी नहीं देना जैसे इस तरह का कलर नजर आए तो आप इसे ऑयल से निकाल लें और मीडियम फ्लेम पे मैंने इसे फ्राई किया पहले फुल फ्लेम पे मैंने इसे गर्म किया और उसके बाद मीडियम जो हमारा चूल्हा होता है ना मैं उस पर फ्राई कर रही हूँ तो अब इसे किसी छलनी में निकाल के तो इस सारे करके बहुत ही मजेदार और मजे की खुशबू आ रही ऐसी खुशबू जैसे कि रेस्टोरेंट में बैठे हों जरूर ट्राई कीजिएगा और मैं आपको दिखाती हूँ कि ये कैसे ऊपर से कितनी क्रिस्पी है ये।